पति का बीवी से झगड़ा हुआ। बीवी मायके चली गई ये कह करके अब वापस कभी नहीं आएगी। 2 दिन बाद पति ने फोन करके कहा, जानू मुझसे गलती हो गई, मुझे माफ कर दो, घर लौट आओ, नहीं तुमने मेरा दिल तोड़ दिया है, मैं नहीं आऊंगी। अरे दिल वापस जोड़ लो, आ जाओ। बीवी ने पूछा, तुम्हारे करीब में कोई ग्लास है? पति ने कहा, हाँ है। बीवी, उसे जोर से जमीन पर पटको। पति ने वैसा ही किया, गिलास को जोर से जमीन पर दे मारा। बीवी बोली, अब उस टूटे हुए ग्लास के हजारों टुकड़ों को तुम दोबारा जोड़ सकते हो? पति ने जवाब दिया, नहीं, ग्लास टूटा ही नहीं है, स्टील का है। बीवी, बड़े कमीने हो, शाम को आ जाओ लेने।